हेलो दोस्तों, मैं अभी ये बड़ा इंक्लोज़र जो नया बनाया है उसके अंदर ये प्राइमस 1200 वाट पिक 300 वाट RMS का इन्फिनिटी का सब वूफर है, जिसको मैं साउंड टेस्ट करूँगा। जो आगे से ऐसा दिखता है, मेरे बहुत सारे वीडियो में ये शायद आपने देखा होगा। 12 इंच का है, तो मैं इसके अंदर उसको लगा के उसका साउंड टेस्ट करके आपको सुनाऊंगा कि ये इंक्लोज़र में ये कैसा साउंड देता है। और पहले मैंने इन्फिनिटी कापा का भी एक टेस्ट का वीडियो बनाया था, शायद आपने देखा होगा। उसके बाद मैंने कैनवुड का भी एक सब वूफर का वीडियो बनाया हुआ। अभी तीसरा ये सेम इंक्लोज़र में ये तीसरा वीडियो में बना रहा हूँ, तो आशा रखता हूँ ये भी कैसा साउंड देगा। तो अभी ये मैं उसको इंक्लोज़र में फिट करके उसका साउंड टेस्ट आपको सुनाऊँगा। ये इंक्लोज़र मैंने नया ही बनाया है। तो दोस्तों, मैंने ये सेट कर दिया है और ऊपर रखे हैं इस टाइम। तो अभी उसका साउंड मैं ऑन करता हूँ, कैसा साउंड आता है। दोस्तों, इस तरह से उसका ये साउंड था। साउंड बहुत अच्छा आ रहा था। और ये सब वूफर है जो मैंने जिसका अभी वीडियो बनाया, वही सब वूफर है ये। अभी ये वीडियो मैं यहाँ समाप्त करता हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।